मतलब जैसे बेटी हुई उनकी, हाँ। तो बेटी को वहीं कूट के दफना देते थे वो। तो इनके ऐसे आती थी बीबी एक अंदर के लिए। आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं अमित नेगी, स्वागत है आपका देवभूमि उत्तराखंड में जैरी गांव से। तो दोस्तों, आज हम एक ऐसे गांव में जा रहे हैं जहां पे अंग्रेज़ों के समय से जेल बनी हुई है और वहां पे कोई भी व्यक्ति अगर कोई गलत काम करता है तो वहां पे उसको सज़ा दी जाती थी। तो चलो दोस्तों, चलते हैं हम सुरमाड़ी तल्ली गाँव में। जैरी गांव से आगे है सुरमाड़ी तल्ली गांव और वहाँ पे चलते हैं और वहाँ की वीडियो और वहाँ का जो वो जेल है जिसके बारे में हमने सुना है, तो मैं आपको उसको दिखाता हूँ। तो परिवार में रहा ना कोई जन मतलब कोई अगर कुछ भी बात हो रहा है गलती या दिन अच्छा सजा इन तरफ जो अपन भैर गेट देख ना बड़ू सी तो अगिन पे हमारे लोकल भाई साहब हैं, तो ये हमें बताने क्या इसकी जो ये बता दो इनको भी जरा। क्वाठा क्या बोलते हैं इसको? क्वाठा है। यहाँ पे हमने जो सुना है कि यहाँ पे लोगों को सजा दी जाती थी, तो इसके पीछे का क्या कारण है? मतलब क्या था इसके पीछे? जो स्टार्टिंग में बोला ना या तीन भाई, हाँ, तो तीन भाई में से मतलब यहाँ इन्होंने अपना बनाया होगा पहले ये पूरा कोठा मतलब निर्माण करा उन्होंने। अब उसके बाद तब इनकी शादी हुई तो इनके ऐसे आती थी बीबी एक अंदर के लिए एक बाहर के लिए। अच्छा, राजस्थानी थे ये और हाँ, दो शादियाँ होती थी इनकी। हाँ, मारवाड़ी। हाँ, अच्छा, थे ठाकुर परिवार से। ठीक। तो एक अंदर ही रहती थी, हाँ, एक अंदर का ही काम करती थी और एक बाहर का काम करती थी। राजस्थानी एक बीबी घर के अंदर रहेगी और एक बीबी घर के बाहर का। और उनका ऐसा मानना भी था कि मतलब बाहर से मतलब कोई हमसे बड़ी जात नहीं है, तो तब वो मतलब अगर बाहर से जैसे उनकी बेटी होती थी ना, हाँ, तो यहाँ बोलते थे कि ओखला नहीं होता जिसमें हाँ, कूटते हाँ, हैं। हाँ, तो उसमें छोटे बच्चों को मतलब जैसे बेटी हुई उनकी, हाँ, तो बेटी को वहीं कूट के दफना देते थे वो। ये हाँ, मैंने भी सुना इसमें कि यहाँ पे जो वो लोग थे वो चाहते थे कि हम किसी के आगे झुकेंगे नहीं, अपनी लड़कियों को पैदा होते ही मार देते थे। ऐसे मतलब रोतेला कास्ट थी उनकी ना? हाँ, रोतेला कास्ट। अच्छा, वो वहाँ से आए थे, राजस्थान से आए थे। राजस्थान से, हाँ। तीन भाई, तीन चबूतरे बने हुए। तो अब वो तीनों भाई बैठते थे, मतलब एक सरपंच टाइप का नहीं होता। तो फिर तुम लोग यहाँ अलग से बस रखे क्या? उन्हीं के वंशज हो तुम भी? उन्हीं के वंशज है हम। वो हमारे दादा परदादा मतलब बहुत पुराना रहा होगा वो। ये जैसे पीपल का पेड़ देख रहा आप, ये मतलब ये होगा कम से कम 100, मतलब मेरी दादी और उन्होंने भी ऐसी देखा, उससे पुराना भी सबने ऐसी देखा। अच्छा, ये भी पहले से लगा रखा है। अच्छा, मतलब तुम ये सारा गाँव उन्हीं का वंशज है ना? अब तो पलायन भी हो गए यहाँ। ये प्रथा कब बंद हुई? तुम्हारे सामने हुई है? ना हमारे तो जब मतलब ये हमें दादी ने बताया, दादी मतलब दादा हो के जो दादा रहे होंगे उन्होंने बताया होगा, उन्होंने मतलब काफी पुरानी वो है। तो देख लो हालत क्या हो गई अब तो एक काम करते हैं, दादी को भी मिल लेते हैं। दादी उन्हें पहले पत्थर देखेंगे टूटा हुआ। उसके अंदर जाएंगे किस रास्ते? जब पत्थर नहीं देखना तो फिर मतलब चलो। यहाँ तो ऐसा भी था कि पहले आप उनको जानते हैं? चूसैन के अनिल बिष्ट। हाँ, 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 जो स्टेट है। हाँ, हाँ। तो उनको जानते हैं। अच्छा, ये तीन बोल रहे थे तुम, एक ये ना ये जो ये बने हुए ना ये ढिम के, अच्छा, ये दो बने हुए। हाँ, हिमांशु ये वाला है, ये दो है। इस पे एक सरपंच बड़ा भाई बैठता था एक। अच्छा, मैं बैठ के दिखाता हूँ आपको। यहाँ जो तुम्हारे और रहते रहे होंगे, ऐसे देखो, ऐसे बैठते थे सरपंच यहाँ पे बैठते थे, उनका एक भाई और एक उधर है। उनके भाई ज्यादा लंबे पैर होंगे ना, नीचे तक तो पैर नहीं पहुंच रहा, थक जाएगा आदमी तो। इसकी नक मानसो भाई, लाइट चाहिए यार यहाँ तो।
फ्लैश खोलनी पड़ेगी तो कुछ दिखाई नहीं दे रहा, और ऊपर से टूटेगा तो नहीं है, यहाँ के बैठ जाएगी। इसके अंदर जाने की तो हिम्मत चाहिए क्योंकि ये जर्जर हालत में है बहुत ज़्यादा। ये ऊपर में देखो, मतलब ये देखो कि यहाँ से अंदर जाना, और ये एक छज्जा टाइप का था, यहाँ पे ये हर परिवार सारे कमरे हैं। और यहाँ पे वो जो भाई साहब कह रहे हैं कि सरपंच या जो भी ठाकुर साहब थे, उनकी मैडम या वो लोग यहाँ पे कभी, मतलब सोचो कि एक ज़माने में वो लोग यहाँ पे चहलकदमी करते रहे होंगे, है। तो आप सोचो अगर कैसा रहा होगा उस समय ये महल। 30-35 परिवार एक साथ रहना उस टाइम, अब तो 2 परिवार भी एक साथ नहीं रह सकते। 30-35 परिवार, और 30-35 परिवारों का अगर आप ये लगाओ एवरेजन, उस समय तो कम से कम 5 लोगों से ज़्यादा एक परिवार में रहते थे। तो 150-200 लोग इसके अंदर रहते थे, मान लो। गजब है यार। तो ये हमारी पुरानी सभ्यता है, और उस समय के लोग बहुत कुछ छोड़ के गए हैं। सभ्यता ना बोलो, इसे सभ्यता में बेटी मारने वाले भी हैं। और नहीं, जो चीज़ें गलत हैं तो गलत हैं, हम उनका सपोर्ट थोड़ा कर रहे हैं। उनकी वो सोच थी, उनकी वही सोच थी ना कि मतलब हमसे ऊंची जात में कोई नहीं, तो हम अपनी बेटी को कहाँ दे। हम अपने से नीची जात वाले को अपनी लड़की नहीं दे सकते, और ना ही हम किसी के सामने झुक उस टाइम सकते हैं। मतलब थी भी नहीं उनसे बड़ी कोई जात। हाँ, सबसे बड़ी कास्ट थी रोतेलाज, इधर तरफ जब वहाँ से ये वाला है मानसू भाई वो। और इतनी मेहनत करनी पड़ती है दोस्तों। देख लेना पूरी न लगे आपको, करना। जैकेट डाल लो या तो ऐसे तो रैक से जैकेट में नहीं लगेगा ना, इस पे नहीं लगेगा। पत्ती इसको। बस यहाँ पे हल्का सा बना दो तो अंदर तो साफ ही होगा, अंदर नहीं है ज़्यादा गंदा। समय का महल है ये महल। यहाँ पे मतलब ऐसे बताते मेरे पापा, और यहाँ पे दादी, एक दादी रहती थी इस घर में ऊपर इसके अंदर यहाँ पे। हाँ, अब जब मेरे पापा हो रहे होंगे यहाँ पे छोटे में, बचपन में यहाँ पे क्रिकेट भी खेला है इन्होंने। बस ये पूरा जर्जर खत्म हो चुका है। और यहाँ पे भाई साहब कह रहे हैं कि एक दादी रहती थी। आप सोचो कि वो दादी अभी यहाँ पे बैठी होगी, अचानक बाहर आएगी तो कैसा लगेगा हिमांशु भाई। भाई यार पत्थर नहीं दिख रहा यार। आगे जाना पड़ेगा सर। पत्थर अब टूट गया होगा ना, काफी आगे आज की बात थोड़ी ना है। भाई अंदर आओ जरा। ये जो ये छोटे बने हुए हैं घर, ये मतलब इस हिसाब से बने हुए थे कि पहले ना पत्थर तो रहना चाहिए। पत्थर तो कह रहे हैं कि टूट गया होगा, अभी तो गिर गया है, और इसको खोदना पड़ेगा। अरे हिमांशु, इतना मलबा गिरा है, ऊपर से टूटा है पूरा, इतना थोड़ा खुदेगा कि ऐसे ही पत्थर हाथ में आ जाएगा। पर जिस हिसाब से कहानी बता रहे हैं उस हिसाब से हकीकत ज़्यादा लग रही है इस बात में, मतलब कोई भी दोहराया नहीं है कि ऐसा नहीं था। झूठा वाली कुछ बात नहीं है ऐसा, तो ये कोई भूत वाली कहानी थोड़ी है। क्योंकि महल है अपनी जगह में, और ये देखो एक यहाँ से अंदर, इसके अंदर भी जाते हैं लेकिन ये जर्जर हालत में है। हाँ इसके अंदर जा सकते हैं। ये जर्जर हालत में है, दिक्कत ज़्यादा अंदर मत जाए यार। चलो दिक्कत ये है कि ये टूट सकता है। इसमें पता नहीं कितने मासूम लोगों ने अपनी जानें गंवाई हैं। छोटी बच्चियों ने, और छोटी छोटी बच्चियों को मार दिया जाता था यहाँ पे। कुछ टाइम तक तो यहाँ बोलती है मेरी दादी, और मतलब आवाज़ भी आती थी यहाँ से, इस जगह पे। यहाँ से मतलब आवाज छोटे बच्चों को भी यही ना यहाँ वो यहाँ था, ओखला था ना इसके अंदर। हाँ, जो डोली थी वो दिखानी थी। और कौन रहा होगा महापुरुष जो इनको कूटने वाला है यार। अरे ऐसे भी बोलते हैं, मतलब यहाँ जैसे नगा ढोल वोल नहीं बजता। हाँ हाँ हाँ, तो यहाँ मतलब जो जैसे यहाँ का जो अपने हिसाब से बजता रहा होगा संस्कृति के हिसाब से, तो वो बजेगा तो ठीक है। अगर उल्टा सीधा बजता तो यहाँ गांव हिलने भी लग जाता था पूरा। ये तो गांव में मतलब किसी को भी पूछोगे आप इधर उधर तो ये सबको पता है बात, तो पुराने ये गांव है, कुछ परिवार वहाँ पे हैं, और ये आपको जो दिखाई दे रहा है कुछ परिवार वहाँ हैं और कुछ परिवार ये ऊपर हैं, और बाकी तो पलायन ही है। लगभग कितने परिवार हैं भाई यहाँ पे? यहाँ पे अब हाँ। इस टाइम तो यहाँ पे 2 भाई यहाँ पे नीचे है, एक परिवार हमारा है 3 और 2 कहानी वाली भाई उन्हीं के वंशज है भाई हैं। और मतलब लाइव देख रहे हो आप जो भाई साहब को, तो जो बता रहे हैं वो कहानी हकीकत है, उन्हीं के लोग वंशज चले आ रहे हैं यहाँ पे। लेकिन अब तो काफ़ी पलायन यहाँ पे भी हो गया, लोग यहाँ से चले गए हैं। लेकिन जो आपने ये हवेली देखी ये सही है। और जो भाई साहब कह रहे थे कि 2 यहाँ पे वो बना रखे हैं, एक बड़ा भाई साहब यहाँ पे बैठते थे, एक भाई साहब वहाँ पे, और बाकी ये आप जो देख रहे हैं तो यहाँ पे उनके ही सदस्य बैठते थे, और यहीं पे जो भी मतलब उनकी पंचायत, हाँ पंचायत टाइप का यहीं पे होता था। और सजा देने के लिए वो वाला कमरा जहाँ अभी हिमांशु भाई और हम गए थे, वो वाला कमरा है। कह रहे थे कि जैसे किसी की शादी होती थी ना, किसी की शादी होती थी तो यहीं पे मंडप बनाते थे इसी गांव में ना। हाँ उसका क्या था? यहीं पे बनती थी बेदी। हाँ, मतलब अगर बाहर भी शादी होगी तो मंडप, मतलब ऐसा मान उनका मानना था कि अब सब ओनर होता भी ऐसा था कि मतलब बाहर नहीं होती थी, मंडप यहीं बनेगा मतलब गांव के अंदर।
और अगर जैसे तो इस गांव में तो लड़कियां होती है, तो लड़की की शादी तो होती नहीं होगी, क्योंकि जब लड़कियां तो पहले मार लड़कों और शादी, बट लड़कों की शादी का मंडप यहाँ पे मैं समझा नहीं, मतलब लड़कों की शादी मतलब अगर वो दूसरी जगह से होगा ना तो उसकी नहीं होती थी। अब जैसे बाद में भी मतलब थोड़ा उसके बाद जैसे मतलब लड़कियां होने लग गई होंगे, मतलब बीच में यहाँ पूजा वूजा हुई, कुछ हुआ होगा, उसके बाद लड़कियां जैसे होने लग गई, जात में भी देने लग गए, तो उसके बाद मतलब जो बेदी बनती थी बाहर नहीं बनती थी, यहीं बनती थी बेदी। मतलब यहीं पे यहीं बनती रही होगी या इधर तरफ बनती रही होगी, मेरे को पूरा पक्का आइडिया नहीं है, पर मतलब बेदी यहीं बनती थी गाँव के अंदर। बाहर आगे में तो कुछ मिला ना मिला, मगर माल्टे मिल गया यार खाने के लिए, और माल्टे के लिए तो वो वही परेशान हो रखे हैं बहुत ज़्यादा। माल्टे तो जो भी हमने यहाँ पे देखा, जो भी सुना था, तो ये लगभग सब कुछ हमने सही सुना है। ये मतलब ये जो इधर यहाँ पे आम के पेड़ थे, मेरे गोले लगा रखे हैं इधर, अब तो यहाँ भी खत्म हो गए, इधर से पेड़ वेड़ सारे, फिर सभी कुछ सारी खत्म हो झाड़ी गया। हो गई। ये आगे ये सामने कौन कौन से गांव हैं? ये हमारे उसमें आता है, तोक है, कोटला है ये। अच्छा यहाँ पे है ना? मतलब ग्राम सभा यही है, तेला सुरमाड़ी, और एक ऊपर है मैला सुरमाड़ी, हाँ वो तो जो तो जा रखे हैं। और ये तोक हुआ मतलब कोटला। और ये जो आगे पहाड़ पे दिख रहे हैं वो उधर, हाँ वो तो अलग ही हो गया, अलग गाँव, उनका तो मेरे को भी इतना पता नहीं है, मम्मी को पता होगा उनका नाम। हम भी अभी घर नहीं थे, अभी आए हम घर। अच्छा 3.5-4 साल हो रहे, मतलब ज़्यादा टाइम नहीं हो रहा हमें अभी। अच्छा। मैं यहाँ नहीं था। तो ये हमारे निश्चल भाई है जिन्होंने हमें गांव दिखाया। तो ठीक है निश्चल भाई, चलते हैं हम। ओके बाय। ठीक जी बुलाया। तो हम सुरमाड़ी तल्ली से आ गए हैं, और जिस चीज़ के लिए हम गए थे वो चीज़ हमको दिखी वहाँ पे, लेकिन कहानी के तौर पे बिल्डिंग हमें मिली, और जो भी उन्होंने कुआं जो बता रहे थे वहाँ पे कि इंसानों को मार दिया जाता था, सज़ा दी जाती थी, तो वो चीज़ें हमें कहानी के तौर पे मिली। लेकिन इतना सही है कि वो बिल्डिंग थी और राजस्थानी ही मॉडल में थी। तो अब हम आगे जा रहे हैं, गांव से तो हम निकल आए हैं, अब हम अपने एक दोस्त के होटल में पहुंचेंगे और वहां पे अपना लंच करेंगे, और उसके बाद घर की ओर निकलेंगे। यहाँ पे करेंगे हम लंच, और उसके बाद चलेंगे हम अपने घर के लिए। तो आज का ब्लॉग हम यहीं पे समाप्त करेंगे लंच करने के बाद। दोस्तों, अगर आपको इसी प्रकार की वीडियो को देखना है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तब तक